एक कौवे की ऐसी क्या हेलो गाइस, मजबूरी इस होती वीडियो है को कि देख के वो वीडियो खुद को लाइक एंड चैनल चींटियों से सब्सक्राइब कटवाता करके है। देना। पूरा दरअसल वीडियो जब देख कभी के कौवे जाना। को वीडियो लगता है लाइक कि एंड उसके चैनल पंखों में सब्सक्राइब प्लीज। कीड़े और पैरासाइट वगैरह हो गए हैं, तो वो तुरंत चींटियों के घर जाकर उन्हें डिस्टर्ब करने लगता है, जिसके रेस्पॉन्स में चींटियां कौवे को काटती है और साथ ही फॉर्मिक एसिड की पिचकारी छोड़ती है, जिससे पंखों में लगे सारे पैरासाइट मर जाते हैं, क्योंकि फॉर्मिक एसिड कौवे के लिए नेचुरल वीडियो पेस्टिसाइड का लाइक काम एंड करता चैनल है। सब्सक्राइब इसीलिए प्लीज। हर कौवा टाइम टू टाइम चींटियों के सर्विस सेंटर जाकर अपनी बॉडी की सर्विस करवाता है।